ટ્રકઝીન સુરત સિટી કેમ્પેન અંતર્ગત સુરત ઝોન વન એલસીબી પોલીસ ટીમ દ્વારા સરોલી ચેકપોસ્ટ ટી પોઈન્ટ ત્રણ રસ્તા પાસેથી અફીણના જથ્થા સાથે કિસમને ઝડપી પાડવામાં આવ્યો પચાસ હજારથી વધારે મુદ્દા માલ પણ કબ્જે કરાયો છે ઝોન વન એલસીબી પોલીસની ટીમને મહત્વની સફળતા મળી પોલીસની ટીમે અફીણના જથ્થા સાથે કિસમને ઝડપ્યો છે પચાસ હજારથી વધારે કિંમતના અફીણ સહિત કુલ પાસઠ હજારનો મુદ્દા માલ પણ જપ્ત કર્યો છે वारंवा नशा नेटवर्क अँ झड़पात रहत हो तरह एक बार फरी नशा वेपार सूरत जोन वन एलसीबी पुलिस की टीम सारोली चेकपोस्ट टी पॉइंट तरह रस्ता पास थी अफेर जत्था सा किसम ने झड़पी लीधो है पासड़ा मुद्दा माल जप्त कर आग की कार्यवाही शुरू करी है मेहरबान सी पी सर के आगे वानी में हमने नो इसके तहत जोन वन की टीम को हमने इसमें इस उत्तम कार्य में हमने एम्प्लॉय किया और सारोली पुलिस स्टेशन के विस्तार में न्योल चेक पोस्ट के सामने छेड़छा गांव के तरण रास्ता के पास हमें एक बातमी मिली कि एक इसम जो है वो मादक पदार्थ जैसे अफीम है उसका वहाँ पे उसके पास जत्था है इस बातमी के आधार पर हमने वहाँ पे रेड का ऑर्गेनाइजेशन किया और वहाँ पे हमें वन एटी सिक्स ग्राम अफीम जिसकी कुल कीमत पचास हज़ार चार सौ रुपये है और मोबाइल फ़ोन पंद्रह हज़ार टोटल सिक्सटी फाइव थाउजेंड का मुदामल हमें वहाँ से बरामद हुआ जो पकड़ाया हुआ आरोपी है उसका नाम राजू राम उर्फ़ राजेश भैया राम पटेल है इसका रहवासी रह ये तमिलनाडु से है और गणपतिपुरम नाम का जगह वहाँ से ये रहने वाला है और इसका मूल राजस्थान के है इसके तहत हमने एन के एक्ट के तहत केस रजिस्टर किया है और हम आगे की कार्रवाई कर रहे हैं और हम इस पर और भी वॉच में हैं कि ऐसे जो सप्लाईज और कंसाइनमेंट्स आती हैं ये कहाँ से आती हैं इसका ट्रेस क्या है और ये कौन से ओरिजिन और डेस्टिनेशन को हम ट्रेस करके आरोपियों तक तो पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं नहीं आरोपी का अभी तक कोई गुनाहित सामने नहीं आया